If you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe to my channel and press that bell icon to get notified whenever I upload a new video. Hey friends, what's up? My name is Nandita Buxi and welcome back to my channel Nandita Beat Queen. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा ब्रांड न्यू फ़ोन का अनबॉक्सिंग। ये फ़ोन रिलीज़ हुआ है 2 मार्च में और मैंने उसे तभी ऑर्डर कर दिया था और ये मुझे आज डिलीवर हुआ है। तो मैं इसका अनबॉक्सिंग करूँगी और ये फ़ोन है सैमसंग गैलेक्सी A50 4GB 64GB का ब्लू वेरिएंट। तो मेरे पास ये ब्लू वेरिएंट भी है और एक ब्लैक भी है, तो इसका मैं कलर कंपैरिजन भी करूँगी और ब्लैक कलर वाले फ़ोन से अभी मैं शूट कर रही हूँ। तो ये है ब्लू वाला और ये मैंने अपने लिए लिया है, तो देखते हैं ये कैसा है देखने में और इसका अनबॉक्सिंग। तो अब हम इसे अनबॉक्स करते हैं। ये मैंने ब्लैक कलर का भी जो लिया है उसका ये बॉक्स है, वो इस तरीके का आता है। तो ये है हमारा फ़ोन, ये है बिल। इस बॉक्स का कलर अलग है, ये ब्लैक वाला है और ये ब्लू वाला है। अब हम इसका प्लास्टिक भी निकाल देते हैं। अब हम देखते हैं इसके यहाँ पे क्या है। इसमें हमें मिल जाता है ये क्विक स्टार्ट गाइड, ये रीजनल लॉग गाइड और ये वारंटी कार्ड और ये हमें सिलिकॉन का बैक कवर मिल जाता है जो कि बहुत अच्छे क्वालिटी का है। अब हम मोबाइल देखते हैं। और इसके साथ हमें मिल जाता है ये फास्ट चार्जर। अब मैं इसका प्लास्टिक निकाल दूँ। ये इसका कलर है, इसका कलर ब्लू है और थोड़ा सा रेडिएंट इफेक्ट है, ग्लॉसी है। इसमें मिल जाता है हमें ट्रिपल कैमरा जो है 25 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल एंड 5 मेगापिक्सल। और फ्रंट कैमरा हमें मिल जाता है 25 मेगापिक्सल। इसमें इन्फिनिटी यू डिस्प्ले है, वाटर ड्रॉप नॉच है। तो इसमें हमें मिल जाता है ये स्पीकर, ये छोटा सा माइक्रोफोन, USB-C पोर्ट और ये हेडफोन जैक। इसमें ये ऊपर भी छोटा सा माइक है। अब हम इसे ऑन करते हैं। अब मैंने इस फ़ोन को सेटअप कर लिया है। अब हम इसका फिंगरप्रिंट और फेस ID चेक कर लेते हैं कि ये कैसा लुक करता है। तो अब हम इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर चेक कर लेते हैं। मैंने अपना फिंगरप्रिंट ऑलरेडी ऐड कर दिया है। तो ये है इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर। सो गाइज, ये था मेरा आज का वीडियो अनबॉक्सिंग ऑफ माय न्यू फ़ोन सैमसंग गैलेक्सी A50 और ये उल्टा था। तो मैंने लिया है ब्लू कलर और मैंने आपको ब्लैक कलर भी दिखा दिया। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। मैं मिलती हूँ आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब